على حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آگے بھی بیچ میں کچھ جگہیں خالی ہیں آپ لوگ تھوڑا آگے سمٹ کے اور بیٹھ جائیں تو بہتر ہوگا آگے جگہیں خالی ہیں پر کر لیں تاکہ بعد میں آنے والوں کو زحمت نہ ہو ایک مرتبہ اور ادب کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم محترم حضرات کل کی میری گفتگو آپ کے ذہن میں ہوگی کل میں نے حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت تک کے واقعات کو بیان کیا تھا اور آج وہیں سے آگے کے واقعات کو ہم عرض کریں گے حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب شہادت پائی ابن زیاد کے دربار میں اور شہر کوفہ میں یہ خبر مشہور ہوئی کہ حضرت حانی شہید کر دیے گئے میں نے کل بتایا تھا کہ آپ کا قبیلہ بڑا تھا اور آپ کے ماننے والے بھی بہت تھے لہذا شہادت کی خبر کا مشہور ہونا تھا کہ آپ کے قبیلے کے کئی ہزار لوگ جمع ہو گئے اور ابن زیاد کے دارالحکومت کو گھیر لیا اور یقین تھا کہ یہ مجمع ابن زیاد کو بھی ختم کر دے گا اور اس کے دارالحکومت کو بھی ختم کر دے گا لیکن میاں ہر زمانے ہر دور میں وہیں کہیں بیٹھ جائیں کوئی بھی آگے لیکن ہر زمانے ہر دور میں ہوتا آیا ہے کہ دنیا کے ایسے کچھ طالب بھی ہوتے ہیں کہ دنیا کی دولت کی لالچ میں وہ اپنی آبرو بھی بیچ دیتے ہیں دین و ایمان کا بھی سودا کر لیتے ہیں اس پر زیادہ ہمیں تبصرہ نہیں کرنا اس دنیا میں رہ کر ہم بھی دیکھ رہے ہیں آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی طلب میں کیسے کیسی مکر و فریب کی باتیں ہوتی ہیں بڑا سے بڑا جبہ و دستار والا اپنے وقت کا عالم اور پیر بھی بک جاتا ہے اللہ تعالی ہماری آپ کی حفاظت فرمائے جب ابن زیاد نے یہ دیکھا کہ میرے سمجھانے سے یہ مجمع ماننے والا نہیں ہے اور یقیناً یہ مجھے بھی قتل کر دے گا میری دارالحکومت کی عمارت کو بھی یہ مٹا دے گا تو اس نے اس وقت کوفہ شہر کے سب سے بڑے قاضی کو بلوایا انہیں کچھ دولت دی لالچ دی اور کہا کہ آپ قلعے کی دیوار پر کھڑے ہو کر کے یہ اعلان کر دیں کہ حضرت حانی کو شہید نہیں کیا گیا وہ زندہ ہیں اگرچہ زخمی ہو چکے ہیں لیکن ابھی وہ زندہ ہیں کوفہ شہر کے ان قاضی القضات نے دولت کی لالچ میں قلعے کی دیوار پر چڑھ کر کے
के सामने झूठ बोला और ऐलान किया कि हजरत हानी के खानदान के लोगों वापस चले जाओ, मैं तुम्हारे शहर का काजी हूं, मेरा मर्तबा जानते हो, मैं झूठ नहीं बोल रहा, हानी अभी जिंदा है। भाई मजमे को तो एतमाद था कि इतने बड़े शहर का काजी उल कुजात झूठ न बोलेगा, उनके कहने पर एतमाद करके और मजमा वापस चला गया। इब्ने ज़ियाद ने हजरत हानी की लाश को वहीं पर अपनी दारुल इमारत के अंदर महफूज रखा था। हजरत इमाम मुस्लिम ने जब हालात का जायजा लिया, उन्हें बहरहाल यकीन था हजरत हानी को शहीद कर दिया गया, लेकिन मैंने कल बताया कि अब तो बज़ाहिर आपका कोई यारो मददगार नहीं था। जिन 40 या 60 हजार लोगों ने बैत की थी, मैंने कल बताया कि उनकी आखिरी जमात जो 500 की आपके साथ असर या मगरिब की नमाज पर साथ रही, नीयत आपने मुसल्ले पर बांधी और जब सलाम फेरा तो 500 में से एक भी नहीं थे। हजरत इमाम मुस्लिम की गैरत ने गवारा न किया कि अब वो हजरत हानी के मकान में रहें। क्यों? कि उनकी जात का बहाना बना करके कहीं ऐसा न हो कि इब्ने ज़ियाद हजरत हानी के घर वालों को परेशान करे, उनके घर को तबाह बर्बाद करे। लिहाजा शाम का वक्त था, आप निकल चुके, उनके घर से निकले और चूंके शहर से इतने आशना नहीं, शाम हो चुकी थी, हल्का अंधेरा भी, गली कूचे से आप गुजर रहे थे, रास्ता भी नहीं मालूम कि किस रुख पर जाना है, और चूंके पूरे शहर कूफा में सन्नाटा था, इब्ने ज़ियाद की फौजों ने नाकाबंदी कर रखी थी। आप एक गली से गुजरे, रात का कुछ हिस्सा शुरू हो चुका था, देखा कि हर मकान का दरवाजा बंद है, लेकिन एक जगह पर जब आप उस गली से गुजरे तो देखा कि एक मकान का दरवाजा खुला हुआ है और एक ज़ईफ़ा अपने मकान के दरवाजे पर बैठी हुई है। उलमाए सियर ने इन ज़ईफ़ा का नाम तौहा बताया है, इनका नाम तौहा था, ये अहले बैत की महक थी। इमाम मुस्लिम को ख्याल आया कि इनके पास चले, प्यास का हलवा था, करीब पहुंचे, सबसे पहले आपने सलाम किया और सलाम करने के बाद आपने ये फरमाया, हल तस्की मिनल मा, क्या तुम मुझे एक प्याला पानी पिला सकती हो? उन ज़ईफ़ा ने सोचा ये कोई परदेसी और मुसाफिर है, गई पानी का एक प्याला लाकर पेश किया, आपने पानी पिया, सुकून हुआ तो वहीं पर आप बैठ गए। तो उन तौहा ने पूछा कि मन अंतर रजुल, आप बताएं कि आप कौन हैं, इस अंधेरी रात में शहर में आप अकेले घूम रहे हैं, क्या इस शहर में आपका मकान नहीं है? तो सजदना इमाम मुस्लिम ने फरमाया, नहीं, ये शहर मेरे लिए अजनबी है, मैं अहले बैते नबी में से हूं और मेरा नाम इमाम मुस्लिम है। उलमा फरमाते हैं कि आपका नाम सुनना था कि वो ज़ईफ़ा उठी, कदमों को आपके बोसा दिया और अदब से कहा कि हुजूर, इस घर को आप अपना घर समझें, आप अंदर तशरीफ ले चलें और कयाम फरमाएं। एक हुजरा खाली कर दिया, उसमें इमाम मुस्लिम ने कयाम फरमाया और कुछ पानी पिया, कुछ चीजें तनावुल फरमाई, इशा की नमाज पढ़ी और नमाज पढ़ के आप इबादत इलाही में मसरूफ हो गए। इन ज़ईफ़ा का यह आलम के कभी मकान के अंदर जाती थी, कभी मकान के बाहर आती थी, और गालिबन रात आधी गुजरने के करीब होगी,
इनका लड़का जिसका नाम बिलाल था और इब्ने ज़ैद इब्ने ज़ियाद की फौज में मुलाजिम था, वो आया। अपने मां का ये अंदाज देखा कि चेहरे से खुशी के आसार जाहिर हैं, पूछा, ए मां, आखिर मामला क्या है? तो ये ज़ईफ़ा सादा दिल समझती थी जैसे मैं अहले बैत की चाहने वाली और अहले बैत से मोहब्बत करने वाली, वैसे ही मेरा बेटा भी होगा। लेकिन मियां फूलों के साथ कांटे भी होते हैं। इन ज़ईफ़ा ने बताया कि बेटे, इससे बढ़कर क्या खुशी हो सकती है और कि आज मेरे मकान में इमाम मुस्लिम तशरीफ फरमा है, जो अहले बैत नबी में से हैं, हमें उनकी खिदमत का मौका मिल रहा है और हमें यकीन है कि इस खिदमत के बदले हमें कयामत में अल्लाह के हबीब की शफाअत नसीब होगी। मियां ज़ईफ़ा ने बात सच्ची कही, लेकिन ये लड़का, ये तो शकीउल क़ल्ब था, खामोश रहा। अपनी मां से कहा कि ए मां, रात ज्यादा हो गई है, अब तुम सो जाओ, मैं पहरेदारी करता रहूंगा कि इमाम मुस्लिम को कोई तकलीफ पहुंचाने न पाए। ज़ईफ़ा ने इत्माद किया कि मेरा बेटा अपना हक अदा करेगा। गई ये आप अलग मकान में सो गई और ये जालिम मुसलसल पहरा इसलिए देता रहा। उलमाए सिर ने बयान किया कि कहीं ऐसा न हो कि रात की तारीकी में इमाम मुस्लिम इसके मकान से निकलकर कहीं चले जाए, पहरा इसलिए दे रहा था। रात का आखिरी हिस्सा था, सुबह सादिक का वक्त करीब था कि ये खामोशी के साथ इब्ने ज़ियाद के पास गया और कहा कि इमाम मुस्लिम मेरे घर में तशरीफ फरमा है, अब तू उन्हें जिस तरह चाहे गिरफ्तार करा ले और मैं जाकर निगहबानी कर रहा हूं कि वो बाहर जाने न पाए। फौरन ये जालिम वापस आ गया और इतने में सुबह सादिक नमूदार हो जाती है। इब्ने ज़ियाद ने मोहम्मद इब्ने अशाश कनदी नाम के एक शख्स को बुलाया और बुलाने के बाद उसे 500 सवारों का दस्ता दिया और कहा कि जाओ, इमाम मुस्लिम को गिरफ्तार करके ले आओ। मियां एक तनहा इमाम मुस्लिम की जात और गिरफ्तारी के लिए 500 यजीदी। इधर उलमा फरमाते हैं कि सैयदना इमाम मुस्लिम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु नमाज फजर पढ़कर मुसल्ले पर बैठे हुए अपने वजीफे में मशगूल थे कि कानों में आवाज आई घोड़ों के टापों की कि जैसे मकान का मुहासरा किया जा रहा है। आपने महसूस कर लिया कि इब्ने ज़ियाद के फौजी मकान को घेरे में ले रहे हैं। आप उठे, अपने बदन पर हथियार लगाए और बाहर निकलने की तैयारी की। ज़ईफ़ा करीब आई, हुजूर आप तन्हा हैं, ये 500 का लश्कर है, बाहर न जाएं। तो आपने मोहब्बत से फरमाया, ए ज़ईफ़ा, तुम्हारी नेक नीयती का तुम्हें सिला मिलेगा, दुनिया से लेकर कयामत तक तुम्हें इसका अजर मिलेगा और मैं नाना जान की बारगाह में तुम्हारी सिफारिश भी करूंगा। रहा तुम्हारे बेटे का मामला, तो इसको तो बहरहाल अहले बैत से गद्दारी की सजा मिलेगी। और ये सुनो कि अगर मैं घर में भी रहूं तो ये मुझे छोड़ेंगे नहीं और मैं अहले बैत नबी हूं, मैं अहले बैत नबी में से हूं, मैंने बुजदिली से मरना नहीं सीखा, हमने इज्जत से जीना भी सीखा है और इज्जत से हमें मरना भी आता। और ये फरमाने के बाद जब आप बाहर निकले तो वो 500 का लश्कर जो मोहम्मद इब्न अशअश कनदी की सरकर्दगी में था, उलमा फरमाते हैं मुकाबला शुरू हुआ, पहले ही हमले में सैकड़ों को इमाम मुस्लिम ने कत्ल फरमाया। मियां इनकी रगों में भी तो वही हैदरी खून जोश मार रहा था। ये हजरत अकील के ये साहिबजादे हैं, हजरत अकील के ये लड़के हैं,
या खानदान तो वही है, खानवादा तो वही है। ये मोहम्मदी कचार के शेर कितनों को कत्ल किया। मोहम्मद इब्ने अशआश कनदी भाग करके फिर इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा कि हमें कुछ और लश्कर दिया जाए। तो इब्ने ज़ियाद ने झुंझलाकर कहा कि 500 आदमी दिए तू पकड़ नहीं सके। तो मोहम्मद इब्ने अशआश कनदी कहता है, ओ इब्ने ज़ियाद, जो उसके अल्फाज हैं, तूने तो शहर कूफा के किसी सब्जी बेचने वाले के मुकाबले में मुझे नहीं भेजा कि एक डांट में मैं उसे काबू में कर लेता। ये मोहम्मदी कचार के शेर हैं, इनके मुकाबले में अगर हजारों भी आए तो काबू आसान नहीं है। जालिम भी एतराफ कर रहा है, इकरार कर रहा है कि इनकी शान, इनका मकाम और इनका दर्जा क्या है। रवायतों में तफसीलात हैं। कुछ और लोग आए, मुकाबला होता रहा, प्यास का फिर गलबा था। सामने एक मकान था, उसके दरवाजे से टेक लगाकर हजरत इमाम मुस्लिम बैठ गए। हजरत तौहा वो अपना दरवाजा खोले हुए हालात को देख रही थी। आपने फरमाया कि तौहा, अगर हो सके तो पानी का एक प्याला और पिला दो। वो पानी का प्याला लेकर के आई, जैसे ही आपको पेश किया, लबों से आपने लगाया कि जिस मकान के दरवाजे से आप टेक लगाकर बैठे थे वो एक शकीय अजली का मकान था। उसने खामोशी से दरवाजा खोला और पीछे से आपकी पेशानी और सर पर ऐसा वार किया कि आपका सरे मुबारक जख्मी हो गया, पानी खून से रंगीन हो गया। लेकिन गैरत हाशमी को जलाल आया, बैठे ही पलट कर तलवार मारी तो उस जालिम के दो टुकड़े हो गए। मोहम्मद इब्ने अशआश कनदी देख रहा था, उसने समझ लिया कि मुकाबला आसान नहीं है। तो एक रवायत मैंने ये भी पढ़ी कि इब्ने ज़ियाद के मशवरे से या खुद उसने अपने फौजियों से कहा कि देखो, करीब जाकर मुकाबला आसान नहीं है, लिहाजा एक बड़ा गड्ढा खोदो और उसको कमजोर लकड़ियों से पाट करके बराबर कर दो, और फिर हमारी फौज का एक दस्ता इमाम मुस्लिम के मुकाबले में जाए। मुकाबला करते हुए तदबीर से पीछे हटो। अंदाज यह है कि इमाम मुस्लिम आगे बढ़े तो उसी गढ़े के ऊपर से गुजरे, और जब वो गढ़े में गिर पड़ेंगे तब उन्हें शहीद करना आसान होगा। यजीदी कुत्ते कितने बुद्दिल, कितने मक्कार और कितने फरेबी। मियां, एक तनहाही जात तो है इमाम मुस्लिम की, लेकिन कितने मकरो फरेब और कितनी तदबीरें भेजा कर रहे हैं। गढ़ा खोदा और उसको कमजोर लकड़ियों से पाटा। मुकाबले में आए इमाम मुस्लिम, हमला करते हुए आगे बढ़ते रहे, यहां तक के बेख्याली में जब उसी गढ़े पर पहुंचे, पैर रखा, लकड़ियां कमजोर थी, आप गढ़े के अंदर आ गए। बाहर निकलना बजाहिर आसान नहीं था। इन यजीदियों ने चारों तरफ से तीरों की, पत्थरों की, नेजों की बौछार कर दी। जब सैयदना इमाम मुस्लिम रजी अल्लाह तआला अन्हु जख्मों से चूर हो गए, बजाहिर मुकाबला आसान नहीं था, तो मोहम्मद इब्ने अशआश कनदी और उसके साथी आगे बढ़े, हजरत इमाम मुस्लिम को गिरफ्तार किया, दोनों हाथ पुश्त पर बांध दिए और खींचते हुए इब्ने ज़ियाद के दरबार की जानिब ले चले। जब इब्ने ज़ियाद के दरबार में आप पहुंचे तो इब्ने ज़ियाद ने जो भी गुस्ताखियां की आप जवाब देते रहे, और आखिर में इब्ने ज़ियाद ये कहता है कि ये मजमा सामने है, और अहले कूफा के बेवफाई के हजारों का मजमा गोया तमाशा देखने को जमा। ये कैसे लोग थे जिन्होंने खतूत भेजे थे, नुमाइंदे भेजे थे, वफद भेजे थे, और आज आलम यह है कि सबने दामन बचा लिया। मजमा है जितना भी रहा हो। इब्ने ज़ियाद कहता है कि ये मिंबर सामने है, हजारों का मजमा है, अगर आप मिंबर पर खड़े हो करके ये ऐलान कर दें कि यजीद अमीरुल मोमिनीन है, यजीद हक पर है,
इमाम हुसैन नाहक पर है तो मैं आपको आजाद भी कर दूंगा, आपको पानी भी पिलाऊंगा और आपके जख्मों का इलाज भी करूंगा। आपने फरमाया ए इब्ने ज़ियाद मुझे मिंबर पर चढ़ने को दे, जब तक मिंबर पर नहीं चाहता ऐलान कैसे करूंगा। लेकिन इमाम मुस्लिम की नीयत यह थी कि अल्लाह के प्यारे हबीब ने इरशाद फरमाया कि अफजल जिहाद कलिमतु हक़्किन इंद सुल्तानिन जाए, अफजल जिहाद वो है कि जालिम बादशाह के सामने, जालिम हाकिम के सामने हक बात का ऐलान कर दिया जाए। सर रहे या न रहे, जान बाकी रहे या न रहे, अफजल जिहाद ये है कि जालिम के सामने हक ऐलान से गुरेज न किया जाए। इब्ने ज़ियाद तो समझा कि ये जान बचाने के खौफ से मिंबर पर चढ़कर ऐलान करेंगे, लेकिन नीयत हजरत इमाम मुस्लिम की ये थी। आप मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए, जो भी हजारों का मजमा रहा हो मजमे को मुखातब करके कहा कि लोगों सुनो, यजीद झूठा, इब्ने ज़ियाद झूठा। मामूली जुरत और हिम्मत का काम नहीं है, हाथ बंधे हैं, जख्मों से चूर हैं, ऐलान फरमाते हैं कि यजीद झूठा, इब्ने ज़ियाद झूठा। मेरे हुसैन कल भी हक पर थे, मेरे हुसैन आज भी हक पर है। ये ऐलान था हजरत इमाम मुस्लिम का। ये सुनना था कि इब्ने ज़ियाद झुंझला गया और गुस्से में कहता है लाअक्तुलन्न का, मैं आपको जरूर कत्ल करूंगा। तो आपने फरमाया कि बिहम्दिल्लाह मैंने ऐलान हक कर दिया और इसी ऐलान हक पर जान जा रही है, ये रब ताला का हजार हजार शुक्र एहसान। ये इमाम मुस्लिम का जवाब था। उसके बाद इब्ने ज़ियाद ने जल्लाद को बुलवाया, बाद रवायतों में है कि वहीं पर आपको कत्ल कराया। और अक्सर उलमाए सीर ने बयान किया कि इब्ने ज़ियाद ने जल्लाद को बुलाया और कहा इन्हें मकान की तीसरी मंजिल पर ले जाओ और तीसरी मंजिल पर से इन्हें जमीन पर गिरा दो कि इनका बदन चकनाचूर हो जाए। जल्लाद ने आपको पकड़ा, हाथ बंधे हुए थे, जख्मों से चूर, मकान की तीसरी मंजिल पर ले गया। तो आपने फरमाया कि ए जल्लाद इतना मौका दे दे कि मैं दो रकात नमाज पढ़ लूं। जल्लाद ने कहा यह मौका मैं नहीं दूंगा। शायद फरमाया एक सजदे ही का मौका दे दे, कहा यह भी नहीं हो सकता। तो फरमाया इसका हम नहीं है, बेशक तू मेरे दिल से तो मेरे रब की याद को नहीं भुला सकता। नमाज का मौका दे या न दे, सजदे का मौका दे या न दे, लेकिन दिल में तो मेरे याद बसी हुई है। इसके बाद जल्लाद ने आपको पकड़ा बागुओं से और मकान की तीसरी मंजिल पर आपको जमीन से ऊपर गिरा दिया। उलमा फरमाते हैं कि जिस वक्त आप जमीन पर आ रहे थे तो सिर्फ जुबान पर या नारा था वा हुसैना, यानी इशारा इस जानिब था कि सैयदना इमाम आली मकाम, मुझे अपनी जान जाने का गम नहीं है, अगर गम है इस वक्त तो ये है कि मैंने खत भेज दिया है, मेरी इत्तला पर आप आ रहे हो, कहीं ऐसा न हो कि आप भी यजीदियों के जुल्म का शिकार हो जाएं। गम अपना नहीं है, गम आपका है। जब जमीन पर आप तशरीफ लाए, सरे मुबारक पाश पाश हो गया, टुकड़े हो गए, जिस्म पाक के और आज़ा भी जख्मी थे, रूहे पाक परवाज कर जाती है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम मुस्लिम को उनके जिस्म से जुदा कर दे। लेकिन जैसे ही ये करीब आया, चीख मार कर पीछे हटा और कांप रहा था, इब्ने ज़ियाद ने पूछा कि मामला क्या है। उसने कहा इमाम मुस्लिम की लाश के करीब मैंने एक ऐसे हैबतनाक और बारोब शख्स को जलवा फरमा देखा है कि जिनके जलाल की मैं ताब नहीं ला सकता। बदन कांप रहा था और गालबन चीख मारी, गिरकर मर गया। दूसरे को बुलाया इब्ने ज़ियाद ने कि तू जाकर सरे पाके इमाम मुस्लिम को
उनके जिस्म से जुदा कर दे। जब वो करीब आया वो भी चीख मार कर पीछे हटा। इब्ने ज़ियाद ने पूछा कि तेरा क्या हाल है, तो उसने कहा मैंने ये देखा कि इमाम मुस्लिम मुस्लिम की लाश के करीब अल्लाह के प्यारे हबीब जलवा फरमा है और चेहरे से जलाल क्या आसार नुमाया है। मैं जलाले नबूवत की ताब नहीं ला सका, पीछे हटना पड़ा। उसने भी चीख मारी, गिर करके मर जाता है। फिर तीसरा कोई शामी आगे बढ़ा, उसने सरे पाके इमाम मुस्लिम को जिस्म पाक से जुदा किया। इस तरह आपने शहादत का जाम नोश फरमाया। और फिर असहाबे सिर की रवायत के मुताबिक हजरत इमाम मुस्लिम की लाश मुबारक को और हजरत हानी की लाश को कूफे के चौराहे पर लटकाया गया, इस ऐलान के साथ कि जो भी यजीद से मुखालफत करेगा अंजाम ये होगा। अब तो जालिम काबू पा चुका था, लेकिन नसीबा इमाम मुस्लिम का और हजरत हानी का कि आज भी कूफे की जामे मस्जिद, जिसको तारीख और सियर की किताबों में मस्जिद अंबिया भी कहते हैं, कूफे की जामे मस्जिद को मस्जिद अंबिया भी कहते हैं कि इनमें बहुत से इस मस्जिद में बहुत से अंबिया ने मुख्तलिफ वक्तों में नमाजें अदा की हैं। उसी मस्जिद के सहन में पूरब की जानिब बाएं तरफ सजदना इमाम मुस्लिम का रोज़े पाक है और उन्हीं के करीब हजरत हानी का रोज़े पाक है। मियां वो उनका नसीबा इमाम मुस्लिम की शहादत बकरा ईद की 3 तारीख को हुई। ये तारीख जहन में रहे, बाद उलमा ने और तारीखें भी बताई हैं, लेकिन उलमा ने मुस्तनद तरीके पर यह जिक्र किया कि बकरा ईद की 3 तारीख थी और इसी दिन इमाम मुस्लिम ने शहादत पाई। और यही तारीख वो है कि इमाम मुस्लिम का खत पाने के बाद सजदना इमाम हुसैन आज इसी तारीख को मक्के मुकर्रमा से जानिबे कूफा रवाना हो रहे। यही तारीख है, यहां इमाम मुस्लिम की शहादत है और इसी तारीख पर इमाम हुसैन मक्के मुकर्रमा से शहर कूफा की जानिब रवाना हो रहे। तो इमाम आली मकाम की रवानगी की कुछ बातें तो मैं कल अर्ज करूंगा। अब जितना इमाम मुस्लिम के बच्चों की शहादत की तफसीलात में कुछ अर्ज कर दूं। इब्ने ज़ियाद को लोगों ने मशवरा दिया कि इमाम मुस्लिम के साथ उनके 2 लड़के भी आए थे। भाई जालिम अगर खामोश रह जाते क्या बिगड़ता, इमाम मुस्लिम की शहादत के बाद। लेकिन जिसके दिल में जुल्म समा जाए और जिसकी रगों में जुल्म का जज्बा समा जाए, फिर उसे बड़ा से बड़ा जुल्म करने में कोई तकल्लुफ नहीं होता। इब्ने ज़ियाद ने ऐलान किया कि जो शख्स भी इमाम मुस्लिम के बच्चों को मेरे पास लाकर हाजिर करेगा उसे इनाम दिया जाएगा। मैंने कल ये बताया था कि शहर कूफा के काजी और काजी सुरैद इमाम मुस्लिम के दोनों बच्चे इन्हीं के मकान में थे। इमाम मुस्लिम ने अपनी हयात जाहरी ही में काजी सुरैह के सपुर्द कर दिया था। इमाम मुस्लिम की शहादत की खबर मशहूर हुई। काजी सुरैह ने दोनों बच्चों को बुलाया, भाई 7 साल 8 साल की उम्रें हैं, कितनी ज्यादा उम्रें हैं बच्चों की, सामने बिठाकर उनके सर पर हाथ फेर रहे हैं, आंख से आंसू जारी है। दोनों बच्चों ने पूछा, ए काजी सुरैह, आपका इस तरीके पर रोना, हमारे सरों पर इस तरह हाथ फेरना जैसे कोई यतीम बच्चों के सरों पर हाथ फेरता है, तो क्या हमारे वालिदे मोहतरम शहीद कर दिए गए?
क्या हम यतीम हो गए। काजी शुरे बर्दाश्त न कर सके, हकीकत हाल बता दी कि ए शाहजादो यकीनन अब तुम यतीम हो, तुम्हारे वालिदे मोहतरम हजरत इमाम मुस्लिम को शहीद कर दिया गया। तसल्ली दी और काजी शुरेह ने अपने लड़के जिनका नाम असद था उनसे कहा कि जाओ पता लगाओ, अगर कोई काफिला मदीने तैयबा जाने वाला हो तो खामोशी के साथ राजदारी के साथ इन दोनों बच्चों को उस काफिले के सपुर्द कर दो और तलाश करना कि काफिले में कोई अहले बैत का चाहने वाला हो तो उनके सपुर्द इन्हें कर देना कि इन्हें मदीने तैयबा पहुंचा दें। असद गए, मालूम किया कि शहर कूफा के दरवाजे इराकीन से एक काफिला रात में रवाना होने वाला है मदीने तैयबा की जानिब, उसमें कुछ अफराद अहले बैत के चाहने वाले भी थे, उनसे बातें भी कर ली, उन्होंने वादा भी कर लिया। रात आई, काजी शुरेह ने इन दोनों बच्चों के कमर से 50-50 दीनार बांध दिए और कहा ए शाहजादों मुझे अपने घर में रखने में कोई तकल्लुफ नहीं है, लेकिन इब्ने ज़ियाद के जासूस पता लगा लेंगे तो हम तुम्हें बचा न पाएंगे, बेहतर यह है कि तुम मदीने तैयबा रवाना हो जाओ। असद ने दोनों शाहजादों को लिया, लेकिन बुजुर्गों का कौल है कि तदबीर कुनत बंदा तकदीर कुनत खंदा, बंदा तदबीरें अपनी जगह पर करता रहता है लेकिन तकदीर मुस्कुराती रहती है कि तेरी तदबीरें अपनी जगह पर है, होना वही है जो मर्जी रब है। जब असद इन दोनों शाहजादों को लेकर दरवाजे इराकीन पर आए, मुकद्दर की बात के काफिला रवाना हो चुका था, थोड़े फासले पर गर्दे काफिला नजर आ रही थी। असद को चाहिए तो ये था कि दोनों शाहजादों को वापस ले जाते, फिर मुनासिब मौके पर उन्हें रवाना करते, मगर मर्जी रब। असद ने दोनों शाहजादों से कहा कि देखो वो काफिला जा रहा है, गर्दे काफिला उड़ रही है, जाओ काफिले में शामिल हो जाना, ये कह के उन्हें रुख्सत कर दिया। अब आप सोचो कि काफिला ऊंटों पर था, काफिला घोड़ों पर था, गर्दे काफिला दूर नजर आ रही थी, ये 6-7-8 साल के बच्चे कितना तेज चलते के काफिले में शरीक हो जाते। मियां इस दर्द को तो वही पहचानेगा जो साहिब औलाद है कि रात की तारीकी है, यतीमी का दाग है, बजाहिर कोई हमनवा नहीं है, दोनों बच्चे इसी आलम में काफिले की जानिब चल पड़ते हैं, लेकिन ताबक है कुछ देर के बाद न काफिला ही नजर आ रहा था न गर्दे काफिला नजर आ रही थी। कूफे का जंगल बच्चों के पैरों में छाले पड़ गए, थक कर एक मकाम पर बैठ गए। सुबह सादिक के आसार नुमाया, लेकिन अल्लाह रे इत्रामे शरीयत, आज का मुसलमान गौर करे सोचे, बच्चे हैं बजाहिर बेकसी का आलम है, नमाज फजर का वक्त आया, सामने पानी का चश्मा था, दोनों भाइयों ने वजू किया, नमाज फजर अदा की, एहतराम शरीयत में कोई फर्क नहीं है, बैठे थे कि कोई राहरो मिल जाए तो उससे रास्ता पूछ ले। इतने में इब्ने ज़ियाद के चंद सिपाही उधर से गुजरे, इतनी सुबह दो बच्चों को जंगल में बैठा हुआ देखा, करीब आए, पूछा कि बच्चों तुम कौन हो,
इन्हें क्या पता कि ये जालिम इब्ने ज़ियाद के सिपाही हैं। बता दिया हम इमाम मुस्लिम के ये तीन शाहजादे हैं। उन जालिम सिपाहियों ने इन दोनों शाहजादों को गिरफ्तार किया, इब्ने ज़ियाद के दरबार में लाकर पेश कर दिया। इब्ने ज़ियाद ने इन दोनों शाहजादों को जेल खाने भेजा कि इन्हें जेल में रखा जाए। मैं यजीद को इत्तला देता हूं, जो उसकी मर्जी होगी उसकी मर्जी के मुताबिक मैं बच्चों के साथ बर्ताव करूंगा। अगर वो जिंदा तलब करेगा तो जिंदा भेज दूंगा, अगर कहेगा कत्ल करके सर भेज दो तो कत्ल करके इन्हें सर भेज दूंगा, क्योंकि जुल्म पर तो आमादा था। उलमाए सियर कहते हैं कि जिस वक्त ये दोनों बच्चे जेल खाने में लाए गए तो इत्तेफाकन उस वक्त जेल खाने के जो दारोगा थे या जेल के जिम्मेदार थे उनका नाम मशकूर था। और उलमा फरमाते हैं कि ये मुहिब्बे अहले बैत थे, अहले बैत के चाहने वाले थे। लाने वालों को तो रसीद लिख करके दे दी कि इमाम मुस्लिम के दोनों शाहजादे मुझे मिल गए, उन्हें रवाना कर दिया। इन बच्चों की मुश्कें खोली, हाथ मुंह धुलवाया, तसल्ली दी, सामने बिठाया, कुछ खाना खिलाया और कहा ए शाहजादों गम न करो, मैं मुहिब्बे अहले बैत हूं, मेरी कोशिश होगी कि मैं तुम्हें मदीने तैयबा पहुंचा दूं। दिन भर जेल में अपने पास रखा, शाम का वक्त जब आया तो दोनों शाहजादों को अपने साथ लिया, अपने मकान ले आए। शायद किसी ने कहा भी कि इन्हें आप कहां ले जा रहे हैं, तो उसने तदबीर से फरमाया कि इतनी कीमती अमानतें मैं जेल में नहीं रख सकता, मैं इन्हें अपने घर में रखूंगा। घर ले आए, खाना खिलाया, फिर दोनों बच्चों को शहर कूफा से बाहर लाए। चूंकि हालात इतने संगीन थे कि किसी दूसरे को राजदार बनाया भी नहीं जा सकता था, हर तरफ नाकाबंदी थी, इब्ने ज़ियाद के जासूस घूम रहे थे। आपने अपनी अंगूठी उनमें से एक शाहजादे को दी और बताया कि यहां से शहर कादसिया करीब है, वहां का हाकिम मेरा भाई है, ये अंगूठी उसे दिखा देना, बता देना वो भी मुहिब्बे अहले बैत है, वो तुम्हें मदीने तैयबा पहुंचा देगा। मैं तुम्हारे साथ इसलिए नहीं चल रहा हूं कि अगर मैं चलता हूं तो इब्ने ज़ियाद को इतना जल्दी मिल जाएगी, उसके सिपाही मेरा पीछा करेंगे। मैं रुक इसलिए रहा हूं कि जब इब्ने ज़ियाद को खबर होगी मेरी गिरफ्तारी होगी, उस वक्त तक तुम शहर कादसिया पहुंच चुके होगे, फिर मुझे कोई गम न होगा कि मैं कत्ल कर दिया जाऊं, लेकिन मुझे इत्मीनान तो होगा कहले बैठे नबी के शाहजादे अपनी मंजिल पर पहुंच चुके होंगे। लिहाजा उन्हें रवाना कर दिया, ये वापस आए, मगर मशीयत के रात अंधेरी थी। दोनों शाहजादे कमोबेश रात भर ही चलते रहे पैदल, पांव में छाले थे, पैर शरीफ जख्मी, सुबह तक चले, थक करके बैठ गए। पानी का एक चश्मा था, वजू किया, नमाजे फजर अदा की, लेकिन आज ये सोचा कि अगर हम आम रास्ते पर बैठते हैं तो मुमकिन है फिर उसके सिपाही गिरफ्तार कर लें। उलमा फरमाते हैं कि चश्मे के किनारे पर एक बड़ा मोटा दरख्त था जिसका निचला हिस्सा खाली हो चुका था, उसमें जगह थी। दोनों बच्चों ने अपनी समझ के मुताबिक सोचा कि चलो इसी दरख्त की खोह में छुप करके बैठ जाएं, जब मौका मिलेगा फिर मंजिल की तरफ रवाना होंगे। या सोचो तो सही, अहले बैत नबी
कैसे कैसे इम्तिहान की राह से गुजरे हैं, कैसे कैसे इम्तिहान की मंजिलों से गुजरे हैं। दोनों शाहजादे दरख्त की खो में छुपकर बैठ जाते हैं। सुबह का वक्त था, सूरज निकल आया। एक कनीज उस चश्मे से पानी भरने आई। इत्तेफाक ये कि दोनों शाहजादों की सूरतें पानी में नजर आ रही थी। कनीज ने जब झुककर पानी भरना चाहा, दोनों नूरानी सूरतें नजर आईं, तो पानी भरना छोड़ दिया। दरख्त के करीब आई और मोहब्बत से दोनों शाहजादों को आवाज देकर बाहर बुलाया। पूछा, कौन हो? क्या तुम्हारे मां बाप नहीं है? क्या तुम्हारा ये वतन नहीं है? जब उन्होंने तसल्ली दी तो इनकी आंखों से आंसू जारी हो गए और बताया कि हम इमाम मुस्लिम के यतीम शाहजादे हैं। इत्तेफाकन कनीज मुहिब्बे अहले बैत थी। दोनों शाहजादों को गोद में लिया अपने साथ और जिस घर की वो कनीज थी वहां पर ले आई। उस घर की मालिका भी अहले बैत की मुहिब थी, चाहने वाली थी। जब सुना कि ये इमाम मुस्लिम के शाहजादे हैं, मोहब्बत से घर में ले जाकर बिठाया। उलमा फरमाते हैं तसल्ली दी, नहला धुलाकर साफ कपड़े पहनाए, खाना खिला करके सुला दिया और कहा, ए शाहजादों, गम न करना, मैं अहले बैत की चाहने वाली हूं, तुम्हारी खिदमत गुजारी में कोई कमी न होगी। इधर तो ये शाहजादे यहां पर हैं। उधर सुबह के वक्त इब्ने ज़ियाद को इत्तला मिली कि इमाम मुस्लिम के दोनों शाहजादे जेल में नहीं है। हजरत मशकूर को बुलवाया और बुलाने के बाद आपसे पूछता है कि मशकूर, बताओ इमाम मुस्लिम के शाहजादे कहां गए? बिला खौफ कह देते हैं कि इब्ने ज़ियाद, मैंने उन्हें आजाद कर दिया है। हिम्मत और जुरात का मामला फरमाया, मैंने उन्हें आजाद कर दिया है इस उम्मीद पर कि ये अहले बैत नबी के शाहजादे हैं। मैं इन्हें बज़ाहिर दुनिया की जेल से आजाद कर रहा हूं, मुझे यकीन है कि इनके नाना जान मुझे जहन्नम से आजादी दिला देंगे। ये तमन्ना थी, ये आरजू थी। तो इब्ने ज़ियाद कहता है, तुम्हें मेरा खौफ नहीं आया, तुमने मुझसे खौफ नहीं किया, तो आपने बर्जस्ता फरमाया। ओ इब्ने ज़ियाद, खुदा और रसूल से डरने वाले किसी जालिम से नहीं डरते। तो इब्ने ज़ियाद कहता है, कच्चा उनका पता बता दो। तो आपने फरमाया, हो जालिम, अगर पता बताना होता तो आजाद क्यों किया होता? जब मैंने आजाद कर दिया है तो अब पता तुझे नहीं बताऊंगा। कहता है, जान का खौफ नहीं। कहा, मेरे इसी इत्मीनान पर उन्हें रहा किया है कि मेरी जान कुर्बान हो मगर अहले बैत नबी के शाहजादे सलामत रहे। इसके बाद इब्ने ज़ियाद जल्लाद को हुक्म देता है कि मशकूर के दोनों हाथ ऊपर बांध दिए जाए और इनको 500 कोड़े मारे जाए और 500 कोड़े मारने के बाद फिर इन्हें कत्ल कर दिया जाए। दरूद पाक पढ़े। उलमाए सीर फरमाते हैं कि अल्लाह रे अहले बैत के वफादार की शान कि जब जल्लाद ने पहला कोड़ा मारा है तो आपकी जुबान पर आया है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और जब दूसरा कोड़ा उसने मारा है तो आप अर्ज करते हैं, परवरदिगारा, तू अलीमो खबीर है, तू जान रहा है कि तेरे महबूब के आल की मोहब्बत में मुझे कोड़े मारे जा रहे हैं। तीसरा कोड़ा मारा है तो आप फिर अर्ज करते हैं, परवरदिगारा,
मुझे सब्र अता फरमा। फिर वो कोड़ा मारता है तो आप फिर दुआ करते हैं कि परवरदिगारा मुझे कयामत के दिन अपने हबीब की शफात नसीब फरमाना। और आलमन पांचवें कोड़े पर यही दुआ की कि परवरदिगारा मेरी वफादारी में फर्क ना आने पाए, तेरे हबीब के हाल की मोहब्बत पर मेरी जान कुर्बान हो जाए। और इसके बाद उलमा फरमाते हैं कि जल्लाद ने 500 कोड़े पूरे कर लिए मगर आपने आह भी न की। भाई 500 कोड़े बहुत थे, पूरा बदन जख्मों से चूर लहू लहान हो चुका था। जल्लाद ने जब हाथ खोले तो आप जमीन पर लेट गए। इब्ने ज़ियाद ने कत्ल करने का हुक्म दिया तो अल्लामा अबू इसहाक असफराइनी फरमाते हैं कि हजरत मशकूर के भाई भी वहां मौजूद थे। इब्ने ज़ियाद से कहा कि इतना तो रहम कर दे कि ये मेरे भाई हैं, कत्ल नबी कराएगा तो ये जख्मों से चूर है, इनकी रूह परवाज कर जाएगी। आखिरी वक्त है, कम से कम मैं इन्हें पानी के चंद घूंट तो पिला दूं कि मेरे भाई होने का हक अदा हो जाए। इब्ने ज़ियाद ने बात मान ली, ये हजरत मशकूर को उठा करके घर ले आए, लिटाया, हालमन जानों पर सर रखा, चेहरे से गर्द वगैरह जख्मों को साफ किया, हाथ में पानी या शरबत का प्याला था, लबों से लगाना चाहा, हजरत मशकूर ने आंख खोली, इशारा किया, मना कर दिया और कमजोर आवाज में कहा, ए मेरे भाई, मुझे अल्लाह के हबीब ने जाम कौसर से सैराब कर दिया है, मुझे इस दुनिया के पानी की हाजत नहीं है। ये कहा और रूह परवाज कर जाती है। हजरत मशकूर की शहादत इस तरीके पर वाकई होती है। और अब इसके बाद इसी आलम में दिन गुजरता है, रात आई। निजामे कुदरत कि जिस घर में हजरत इमाम मुस्लिम के ये दोनों शाहजादे आराम कर रहे थे, घर की मालिका और कनीज तो अहले बैत की मुहिम, लेकिन घर का मालिक जिसका नाम हारिस था, ये खबीस और बहुत ही शकी तबीयत का, ये रात के तकरीबन 11-12 बजे वापस आया। बीवी ने पूछा कहां था तो ये जालिम कहता है कि सुबह से अभी रात तक इमाम मुस्लिम के शाहजादों को तलाश कर रहा था। इब्ने ज़ियाद ने बड़ी कीमत देने का वादा ऐलान किया है, इनाम देने का, मेरा घोड़ा भी मर गया, मैं थककर चूर हो गया, अब सुबह तलाश में फिर निकलूंगा। बीवी कांप जाती है कि दोनों शाहजादे तो घर में हैं, इस जालिम का यह हाल, जल्दी खाना खिला करके और सुला दिया कि ये जालिम सो जाए, सुबह रवाना होगा तो कोई तदबीर करेंगे। लेकिन मियां मशीयत के रात सुबह सादिक का वक्त करीब था कि बड़े भाई ने छोटे भाई को जगाया। मैंने कल बताया कि उनमें से एक भाई का नाम इब्राहिम और दूसरे का मोहम्मद था। बड़े भाई ने छोटे को जगाया, छोटे में बेदार हो करके बड़े भाई ने कहा, चलो तैयारी कर लो, अब हमारा वक्त भी आ चुका है। और बड़े भाई ने बताया कि मैंने अभी ख्वाब देखा है कि गोया जन्नत के बाग सामने है, नाना जान अल्लाह के प्यारे हबीब भी हैं और हजरत अली मुर्तजा भी हैं, वालिदे मोहतरम हजरत इमाम मुस्लिम भी हैं और अल्लाह के प्यारे हबीब फरमा रहे हैं, ए इमाम मुस्लिम, तुम तन्हा चले आए, शाहजादों को नहीं लाए। तो वालिदे मोहतरम अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, कल सुबह तक शाहजादे भी हाजिर खिदमत हो जाएंगे। तो छोटे भाई ने कहा कि बेरही यही ख्वाब मैंने भी देखा है। दोनों भाई गले मिलकर के रोने लगे
और रोने की आवाज जब कमरे से बाहर आई तो हारिस की आंख खुल गई। बीवी से पूछा कौन है, बीवी कहा तकुद्र करती, ये जालिम खुद कमरे में दाखिल हुआ। दोनों शाहजादे तो ये समझे कि ये मेरा चाहने वाला होगा, अहले बैत के मुहिब का घर है। सफाई से बता दिया कि हम इमाम मुस्लिम के यतीम बच्चे हैं। ये सुनना था कि जालिम को गुस्सा आ गया, फरमाते हैं कि उनके रुखसारों पर तमाचे मारे, सरों के बाल को पकड़ा, खींचता हुआ बाहर लाया, मकान के एक सुतून से बांध दिया। बीवी सामने आई हारिस के, कदमों में गिर करके लौट रही है वो नेक बख्त औरत के, कत्ल करना है मुझे कत्ल कर ले, लेकिन अहले बैते नबी के शाहजादों के खून नाहक का दाग अपने दामन पर न ले। लेकिन वो जालिम नहीं माना। सुबह का हल्का उजाला फैला, दोनों शाहजादों के दोनों हाथों को पुश्त पर बांधा और खींचता हुआ दरियाए फरात की जानिब ले चला। बीवी दीवानों की तरह हारिस के आगे पीछे चल रही है, कदमों में लौटने की कोशिश करती है कि जालिम इन्हें छोड़ दे, मुझे कत्ल कर दे, लेकिन हारिस मानने को तैयार नहीं। इतने में दरियाए फरात के किनारे हारिस का जवान गुलाम वो भी पहुंच गया, हारिस का जवान बेटा भी पहुंच गया। तो हारिस ने पहले अपने गुलाम को तलवार दी कि इन शाहजादों को शहीद कर दे। गुलाम अहले बैत का चाहने वाला था, गुस्सा आया, उसने कहा ओ जालिम, मैं तुझे तो कत्ल कर सकता हूं मगर अहले बैत नबी पर मेरा हाथ न उठेगा। और चाहा कि हारिस पर वार करे, मगर हारिस भी तजुर्बेकार था, वार बचाकर गुलाम पर ऐसा वार किया कि शहीद कर दिया। बेटा आगे बढ़ा, कहा ए बाप तुझे गैरत नहीं आती। बीवी ने भी आगे बढ़कर रोकना चाहा तो हारिस ने तलवार का वार कर गुलाम को शहीद किया, बीवी को तूने मौत के घाट पहुंचाया। इसके बाद शाहजादों के करीब आया तो बड़े भाई ने कहा ए हारिस, हम अहले बैते नबी हैं, हमें मौत का खौफ नहीं है, लेकिन हमारा कहना यह है कि अगर तुझे दौलत की जरूरत है तो हमारी कमर से 50-50 दीनार बंधे हैं, ये ले ले, और दौलत चाहिए ले जाकर हमें गुलामों की सफ में कहीं भेज दे, लेकिन हमारे खून नाहक का दाग अपने दामन पर न दे। मगर जालिम इस पर तैयार नहीं हुआ। बाज उलमा ने यह भी रवायत की कि दोनों शाहजादों ने कहा कि दो रकात नमाज पढ़ लेने दे, जालिम ने कहा यह भी मौका नहीं दूंगा, कहा एक सजदा ही कर लेने दे, कहा यह भी मौका नहीं दूंगा। उसके बाद तलवार उठाई, सबसे पहले बड़े भाई की गर्दन पर वार किया, उनके सरे पाक को जुदा किया। जैसे ही उनका सरे अकदस जुदा होता है वो शहादत का जाम नोश करते हैं। छोटे भाई आगे बढ़े, बड़े भाई के सर को अपनी गोद में लेकर सीने से लगाया। जालिम ने दूसरा वार किया, छोटे भाई को भी शहीद कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक रवायत में तो ये है कि दोनों शाहजादों की लाशों को वही दरियाए फरात के किनारे छोड़ दिया, और दूसरी रवायत में यह है कि दरियाए फरात के पानी में डाल दिया। फिर दोनों शाहजादों के सरों को लिया, लेकर इब्ने ज़ियाद के दरबार में आया। उलमा ने नकल किया कि जिस वक्त इसने इन दोनों सरों को इब्ने ज़ियाद के सामने पेश किया तो उन दोनों शाहजादों के चेहरों पर वो नूरानियत थी, वो हुस्नो जमाल था, वो भोलापन था कि उलमाए सियर कहते हैं कि इब्ने ज़ियाद जैसा जालिम भी चीख मार कर रो पड़ा कि हारिस ये तूने कौन सा गुलशन उजाड़ा है, ये तूने किसकी गोद सूनी की है बता। अब हारिस क्या जवाब देता, बताया कि इमाम मुस्लिम के शाहजादों के सर है। तो इब्ने ज़ियाद कहता है कि जालिम
मैंने गिरफ्तारी का ऐलान किया था, कत्ल का ऐलान नहीं किया था। ये जुल्म तूने किया है, मैं तुझे सजा दूंगा। दरबारियों पर नजर डाली तो एक शख्स जिनका नाम मुकातिल था, ये इब्ने ज़ियाद के दरबारी थे लेकिन मुहिब अहले बैत थे। इब्ने ज़ियाद भी जानता था कि ये अहले बैत के चाहने वाले वफादार हैं, मगर चूंकि ये मुशीर थे और अच्छा मशवरा देने वाले, लिहाजा मजबूर ही को बर्दाश्त कर रहा था। उन्हीं को बुलाया और कहा कि हारिस को हम तुम्हारे हवाले करते हैं कि जिस तरह चाहो इस जालिम को जाकर के सजा दो और वहीं पर इसे ले जाकर कत्ल करो जहां इसने इमामी मुस्लिम के शाहजादों को कत्ल किया। हजरत मुकातिल को उसने दोनों शाहजादों के सरों को भी दिया कि इनके जिस्मों के साथ उन दोनों सरों को मिला करके वहीं पर दफन कर देना। हजरत मुकातिल ने दोनों सरों को अकीदतो अदब के साथ लिया, सीने से लगाकर चले। अपने गुलामों से कहा कि हारिस को बांध कर और खींचते हुए ले चलो। दरियाए फरात के किनारे आए तो हारिस कहने लगा कि हजरत मुकातिल, मेरी पूरी जायदाद ले लो और जो माल चाहो सब ले लो, मुझे छोड़ दो, मैं कहीं गुमनाम जगह पर चला जाऊंगा। तो हजरत मुकातिल ने फरमाया, जालिम, जब तुझे आले रसूल अहले बैत नबी पर तुझे रहम नहीं आया तो मैं तुझे माफ करने वाला नहीं। अपने गुलामों को हुक्म दिया कि पहले इस जालिम के दोनों हाथ काटो कि जिससे इसने शाहजादों को शहीद किया है। दोनों हाथ कटवाए, दोनों आंखें निकलवाई, दोनों पैर कटवाए और पेट चाक करा करके उसी में सारे आजा को भरा दिया और फरमाया के एक लकड़ी से बांध करके इस जालिम की लाश को दरियाए फरात में डाल दो। लेकिन जालिम का अंजाम कितना भयानक होता है। अल्लामा अबू इसहाक अस्फरायनी और दूसरे उलमाए सियर कहते हैं कि जैसे ही लाश दरिया में डाली गई, एक मौज उठी और लाश को दरिया से बाहर फेंक दिया। दोबारा फिर लाश डाली गई, दरिया की मौजों ने उसकी नापाक लाश को फिर बाहर फेंक दिया। तीसरी बार फिर लाश डाली गई, दरिया की मौजों ने उसकी लाश को फिर बाहर फेंक दिया। हजरत मुकातिल ने कहा, गढ़ा खोद कर जमीन में दफन कर दो। गढ़ा खोदा गया, जैसे ही लाश गढ़े में डाली गई, उलमा फरमाते हैं जमीन कांपी और लाश को बाहर उछाल दिया। तीन मर्तबा यही कैफियत हुई कि उसकी गंदी लाश को जमीन ने भी कबूल नहीं किया। तो हजरत मुकातिल ने फरमाया कि जब इसकी लाश गंदी है तो गोबर और लीज जैसी चीजें जमा करके उसी में इसकी लाश को जला दो। चुनांचे गोबर और लीज का ढेर लगाकर उसी में उसकी लाश को रख करके और जला करके खाक कर दिया। जालिम ने दुनिया का भी अंजाम देख लिया। अब आखिरी तौर पर बात कि कुरान शुहदा के बारे में शहादत देता है कि वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात, उन्हें मुर्दा मत कहो जो अल्लाह की राह में शहीद किए गए, बल हयाऊ वला किल्ला तशुरून, बल्कि वो जिंदा है और तुम्हें शऊर नहीं है। अब अहले बैत नबी के इन शाहजादों की करामत और जिंदगी जावेद को देखें कि हजरत मुकातिल बनवाते जब दरियाए फरात के किनारे आए तो दोनों लाशें पानी से खुद ब खुद बाहर आ गई। दोनों लाशें खुद ब खुद बाहर आई, लेकिन हजरत मुकातिल को यह पता तो नहीं था कि कौन सर किस जिस्म का है, ये तो पता नहीं था उन्हें बताया। तौलमा फरमाते हैं दूसरी करामत अहले बैत नबी की कि जब हजरत मुकातिल ने दोनों सरों को उन दोनों लाशों के करीब किया तो जो सर जिस जिस्म का था जाकर अपने जिस्म से खुद ब खुद लग जाता। मियां, यह है शहदा की जिंदगी। फिर उन दोनों शाहजादों को वही दरियाए फरात के किनारे पर दफन किया गया। उलमा ने फरमाया कि आज भी जहां पर ये दोनों शाहजादे मदफून हैं
आलीशान गुंबद दरियाए फरात के किनारे बना हुआ है और उस वादी का नाम वादिये मुसय्यब है जो अस्कंदरिया नामी एक आबादी के करीब है। आज भी उनका मकाम वैसे ही पुरनूर है, उनका फैजान जारी है। तो ये इमाम मुस्लिम के बच्चों की शहादत का भी तस्करा था। कल सैयदना इमाम आली मकाम की रवानगी और